अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुजाहिद इकबाल मूसा होम रियल एस्टेट एंड बिल्डर से। आज हम अपना न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं कमांडर सिटी में, और ये हमारा तीसरा प्रोजेक्ट है जो कि हाफ एकड़ फार्म हाउस है। उसके लिए मेरी टीम मेरे साथ मौजूद है जो कि आज उधर लेआउट करेगी। और इस वक्त हम बहरिया टाउन कराची में हैं, और बहरिया टाउन कराची से हम कमांडर सिटी की तरफ जा रहे हैं। आज मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको पूरी इसकी डिटेल बताऊंगा कि बहरिया टाउन कराची के बाद M9 के ऊपर इतनी सोसाइटीज़ बनी हुई हैं, लेकिन कमांडर सिटी के अंदर ही इतनी जो लोग जो है वहाँ पे रहाइश पजीर हैं और कंस्ट्रक्शन तरक्याती काम उसके ऊपर ज़्यादा हो रहे हैं। उसकी वजह क्या है, तो ये इंशाल्लाह आज मैं आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल बताऊंगा। इस वक्त मैं जो है ये बहरिया टाउन से एग्ज़िट कर रहा हूँ। ये मेन बहरिया का गेट है, यहाँ से मैं एग्ज़िट कर रहा हूँ। और बहरिया टाउन कराची से कमांडर सिटी का कितना फासला है ये आज हम आपको बताएंगे, और रास्ते में क्या क्या चीज़ें हमें पड़ती हैं, कौन कौन सी सोसाइटी आती है और उसकी कितनी डेवलपमेंट है, ये भी आपको साथ साथ हम दिखाएंगे इंशाल्लाह। जी, इस वक्त जो है हम M9 के ऊपर आ गए हैं, बहरिया से निकले हैं, M9 के ऊपर आ गए हैं। तो अभी हम कमांडर सिटी की तरफ जा रहे हैं। कमांडर सिटी में बहुत सारी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं। उसमें स्कूल, कॉलेज, डिस्पेंसरी, मैकेनिकल वर्कशॉप, इसके अलावा प्लेग्राउंड और कम्युनिटी हॉल, पेट्रोल पंप और शॉपिंग मॉल, इस जैसी जो है ना बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं जो कि आज हम आपको दिखाएंगे। तो हमारे राइट साइड पे DHA सिटी है। ये बहरिया के मेन गेट से लेकर अभी तक हमारा 13 किलोमीटर का सफ़र हुआ है। तो हमारा DHA सिटी जो है वो राइट साइड पे आ गया। DHA सिटी में भी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है और यहाँ पे भी लोगों की रहाइश है। ये हमने जैसे नदी सीमेंट फैक्ट्री को क्रॉस किया है तो ये 7 वंडर सिटी जो है ये भी एक सोसाइटी है। ये हमारी राइट साइड पे जो है M9 के राइट साइड पे है। 7 वंडर सोसाइटी के साथ ये ASF सिटी जो है ये है। ऐसी छोटी छोटी सोसाइटीज़ काफ़ी हैं जो कि बहरिया टाउन कराची से कमांडर सिटी के दरमियान में बहुत सारी लेफ़्ट और राइट पे जो ये सोसाइटी वाली है। तो लेकिन जो लोगों का रुझान है, लोगों ने जो रहाइश के लिए जो जगह चूज़ की है वो बहरिया टाउन कराची के बाद कमांडर सिटी को चूज़ किया है। जी, इस वक्त जो है मैं M9 से जो सर्विस रोड पे आ गया हूँ जो कि कमांडर सिटी की तरफ जा रहा है। जी, इस वक्त मैं वहाँ से जो है M9 से नीचे उतरा हूँ, सर्विस रोड पे हूँ कमांडर सिटी के। तो बहरिया से लेकर कमांडर सिटी के मेन गेट तक का जो टोटल डिस्टेंस है वो 28 किलोमीटर बना है। तो ये मेरा ख्याल है कि इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, क्योंकि कमांडर सिटी में बहुत सारी सस्ती चीज़ें, सस्ती रहाइश है और बहुत ही ज़बरदस्त जो है इनका निज़ाम है। अभी आप चेक करेंगे मेन गेट पे मैं एंटर होने लगा हूँ, इनके सिक्योरिटी का निज़ाम बहुत अच्छा है। ये सिक्योरिटी आने वाली गाड़ी को भी ये चेक करते हैं, जब अंदर इंटर होती है उसको भी चेक करेंगे, बाहर निकलते हुए भी चेक करेंगे। जी, इस वक्त जो है ये मेरी गाड़ी की चेकिंग हो चुकी है। तो ये हम अंदर जो है कमांडर सिटी के मेन गेट से हमने इंटर जो है ये इंटर हो चुके हैं। इसकी आप ये लेफ़्ट साइड पे देखें, ये बहुत ही खूबसूरत एक फैमिली पार्क बना हुआ है जिसमें बच्चों के झूले भी लगे हुए हैं, और इसके अलावा जो है
बेंच वगैरह लगे हुए हैं बैठने के लिए। वो इसकी राइट साइड पे अगर देखें तो राइट साइड पे प्ले ग्राउंड है, फुटबॉल का जो ग्राउंड बना हुआ है छोटे बच्चों के लिए अलग बना हुआ है, और बड़ा जो है लोग उनके लिए अलग फुटबॉल का जो है ना वो पूरा ग्राउंड बना हुआ है। जी अभी ये जो है, ये जो बिल्डिंग नज़र आपको आ रही है ये साइड ऑफिस है कमांडर सिटी का, जहाँ पे ये सारी चीज़ों को डील करते हैं। और ये इन्होंने बस स्टॉप, राइट साइड पे बस स्टॉप बना हुआ है। राइट साइड पे आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये हॉस्पिटल है, जो कि कमांडर सिटी ने ये हॉस्पिटल दिया हुआ है। इसका निज़ाम भी बहुत अच्छा है। मैं इस हॉस्पिटल का भी मैंने विज़िट किया था, मेरे एम्प्लॉई को चोट लग गई थी, उसको हम लेके आए थे, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट किया उसको। ये सिंगल स्टोरी जो बेंगलोर बने हुए हैं, ये 80 गज़ के ऊपर जो है ना वो मुश्तमिल है। इसका जो मॉडल विला जो है उसका हमने विज़िट किया था, बहुत अच्छा इन्होंने कंस्ट्रक्शन भी अच्छी की हुई है और बहुत फास्ट कंस्ट्रक्शन की है इन्होंने। लेफ्ट साइड पे अभी आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं बड़ी, ये इसकी कमांडर पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज की है। ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त इसकी जो है बिल्डिंग है। इसकी में एजुकेशन का सिस्टम बहुत ज़बरदस्त है, एजुकेशन का निज़ाम इनका अच्छा है। तो इसके बिल्कुल साथ जो है ये मस्जिद बनी हुई है। जी ये जो राइट साइड पे आप देख रहे हैं हमारे, ये मैकेनिकल वर्कशॉप है। इसमें आपको मुकम्मल जितना भी आपका मैकेनिकल का वर्क है वो आपको इधर मिलेगा। यहाँ पे भी मेरा आना हुआ है, हमारा जनरेटर जो है वो मसला कर रहा था, हम लेके आए हैं। बहुत अच्छे लोग हैं, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उसको सेट करके हमें दिया और जल्दी से सेट करके दिया। इसमें इलेक्ट्रिकल का काम हो, मैकेनिकल का काम हो, हर किस्म का काम जो है, बाइक रिपेयर करने के लिए, गाड़ी रिपेयर करने के लिए मुकम्मल वर्कशॉप मौजूद है। ये कमांडर की दूसरी मस्जिद है जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो इसके ऊपर बहुत फास्ट काम हुआ है। ये हमारे देखते देखते जो, जब हमने पहला प्रोजेक्ट 2.5 एकड़ का फार्म हाउस स्टार्ट किया तो तब ये स्टार्ट हुई थी, तो ये माशाल्लाह जो है हमारे देखते देखते ये इसकी जो है इन्होंने तमीर की है। बेंगलोर जो है ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसमें कुछ हैंड ओवर हो गए हैं, कुछ के ऊपर अभी वर्किंग जारी है। अच्छा जैसे अभी हम आगे गए हैं तो ये मार्केट स्टार्ट हो गई है, जहाँ पे अपार्टमेंट भी अवेलेबल है, इसके अलावा मार्केट है। यहाँ पे रोज़मर्रा की ज़िंदगी की हर अशिया जो है वो मिल जाती है कमांडर सिटी में। अगर आपको कोई पुलाव बिरयानी खानी है वो भी आपको मिलेगी। इसके अलावा सब्ज़ी की दुकान, फल की दुकान, फार्मेसी, इसके अलावा आपकी जनरल स्टोर, हर चीज़ यहाँ पे मौजूद है। ये एक प्ले ग्राउंड बना हुआ है हमारी जो लेफ़्ट साइड पे, ये बहुत ज़बरदस्त अल रहमान रेस्टोरेंट है, इनका खाना बहुत अच्छा है। ये पूरी मार्केट है, ऊपर इसके जो वो अपार्टमेंट हैं, नीचे इसकी पूरी मार्केट बनी हुई है। ये सामने बिल्कुल इसके कम्युनिटी हॉल है, कम्युनिटी हॉल के बाद एक पार्क आ जाता है और ये जो है फिल्ट्रेशन प्लांट लगा हुआ है, यहाँ पे हर जहाँ के रहायशी या लेबर के हैं उनको फिल्टर शुदा जो है पानी मिलता है। तो ये हमारी जो है लेफ़्ट साइड पे पेट्रोल पंप है, यहाँ पे फ्यूल आपको मिलेगा। जी ये मेरी राइट साइड पे एक जो है ये सैटरडे बाज़ार है, सैटरडे बाज़ार के नाम पे है, जहाँ पे वो झूले वगैरह भी लगे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे हर सैटरडे को बाज़ार लगता है, जहाँ पे हर बंदे को इजाज़त है कि वो अपनी सेल या अपनी कोई चीज़ें जो है वहाँ पे सेल कर सकता है। तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे या फैमिलीज जहाँ पे यहाँ पे रहायश पजीर जो लोग हैं वो अपनी चीज़ों के स्टॉल लगाते हैं, वो उसको जो है वहाँ पे सैटरडे वाले दिन इसको सेल यहाँ पे लगी होती है। जैसा कि हम कराची में देखते हैं संडे बाज़ार लगता है या वेडनेसडे बाज़ार लगता है, यहाँ पे सैटरडे बाज़ार है। तो ये जो है कमांडर का वेलफेयर मार्ट है, वहाँ यहाँ पे अच्छी चीज़ें मिलती हैं और सस्ती चीज़ें मिलती हैं। इस चीज़ जो है ना यहाँ पे भी है, मुझे एक मौका मिला था कुछ चीज़ें परचेज़ करने का, तो अच्छी क्वालिटी की चीज़ें थी और मुनासिब रेट में मिली।
जी, ये वो एरिया है जहाँ पे फ्री रेस्टोरेंट बना हुआ है, यहाँ पे खाना बिल्कुल फ्री मिलता है। हाँ, यहाँ पे रहायश के लोग हों या फिर मज़दूर लोग हों, वो खाना जो है वो बिल्कुल फ्री खाते हैं यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत, ठीक है? अभी खाना खा के निकले हैं आप? हाँ, खाना खा रहे थे। खाना कैसा मिलता है इधर? बेहतरीन मिलता है। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। फ्री खाना, कोई पैसे तो नहीं लेते ये लोग? फ्री फ्री खाना मिलता है। कितने टाइम में मिलता है? 2 टाइम का 2 टाइम का खाना बिल्कुल फ्री मिलता है। फ्री मिलता चले माशाल्लाह, ज़बरदस्त। है। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। जी, ये जो है मज़दूर थे जो कि इस वक्त मौजूद थे। ये फ्री रेस्टोरेंट है, यहाँ से अभी खाना खा के ये बाहर निकले हैं। तो मैंने इनसे पूछा, ये कह रहे हैं खाने की क्वालिटी बहुत अच्छी है इनकी और 2 टाइम खाना मिलता है। तो माशाल्लाह ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ के मज़दूर लोग हैं या फिर यहाँ पे फैमिली के लोग हैं तो वो खाना खा सकते हैं। हमने खुद खाना खाया हुआ है, बहुत अच्छी क्वालिटी का खाना मिलता है यहाँ पे। 2 टाइम बिल्कुल फ्री खाना मिलता है। जी, तो इस वक्त जो है ये मैं जा रहा हूँ अपना फार्म हाउस की जो कटिंग दी है कमांडर सिटी में, जहाँ पे मेरे माशाल्लाह प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। 2 प्रोजेक्ट्स, एक 2.5 एकड़ का फार्म हाउस, एक 1 एकड़ का फार्म हाउस और तीसरा आज हम जिसका लेआउट करने के लिए आए हैं, जिसकी जो है आज डिगिंग है, तो उसके लिए हम आए हैं। तो वो 1/2 एकड़ का फार्म हाउस है, तो उसकी ये मेन इंटरेस्ट है जो कि कमांडर सिटी से उसकी तरफ जाते हैं। तो ये मेरे मज़दूर जो हैं ये खाना खाने के लिए अभी आ रहे हैं, ये जो इधर काम कर रहे थे। जी, ये मेन गेट है, तो इनका सिक्योरिटी का निज़ाम अच्छा है। हमारी गाड़ी का पास बना हुआ है इसलिए इन्होंने डायरेक्ट जाने दिया, अदरवाइज़ जो है ये आने वाले बंदे को सबको रोकते हैं। ये किसी भी बंदे को ऐसे इंटर नहीं होने देते फार्म हाउस में। तो ये इनके फार्म हाउस की सिक्योरिटी जो है ये अलग से इन्होंने दी हुई है। तो जो कि तकरीबन कोई 10 से 12 लोग जो हैं वो सिक्योरिटी के साथ अपनी वेपन के साथ सिक्योरिटी करते हैं। और इनका जो ये डेवलपमेंट का काम है ये बहुत तेज़ी के साथ जारी है। जैसा कि ये फुटपाथ इन्होंने सेंटर में जो है वो बना दी है, स्ट्रीट लाइटें जो है वो लग चुकी हैं और इसके अलावा बाकी कंस्ट्रक्शन का काम भी फार्म हाउस के कंस्ट्रक्शन का काम भी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त जा रहा है, बहुत तेज़ी के साथ। हमारा जो प्रोजेक्ट है 2.5 एकड़ का वो इस वक्त जो है उसका प्लास्टर हमने स्टार्ट कर दिया है। तो इसके साथ आगे एक प्लॉट नंबर 33 और 34 के ऊपर एक कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई है, तो माशाल्लाह वो भी बड़ी तेज़ी से काम चल रहा है। फिर उसके बाद 19 और 20 नंबर प्लॉट जो है उसके ऊपर हमारा जो है पिछले 2 हफ्ते पहले हमने डिगिंग उसकी की थी, तो उसके ऊपर भी काम हमारा स्टार्ट है। जी सर, ये जो है ये कमांडर सिटी के सिक्योरिटी गार्ड हैं जो कि हर आने वाले बंदे को चेक करते हैं। जी, ये प्रोजेक्ट हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट है कमांडर सिटी में, जो कि 2.5 एकड़ के फार्म हाउस था जो हमने आपको विज़िट करवाया है। अभी मैं आगे आपको विज़िट करवाता हूँ जो कि हमारे अगले प्रोजेक्ट चल रहे हैं। फार्म हाउस हैं वो भी एक 1.5 एकड़ का फार्म हाउस है और एक 1/2 एकड़ का फार्म हाउस है। तो आइए मैं आपको विज़िट करवाता हूँ। ये जो 2.5 एकड़ का फार्म हाउस था ये प्लॉट नंबर 11 से लेकर प्लॉट नंबर 15 तक था। ये हमारा 2.5 एकड़ का जो फार्म हाउस है उसकी ये फ्रंट बाउंड्री वॉल है, इसके ऊपर वर्किंग जारी है। ये जो राइट साइड पे आपको नज़र आ रहा है ये प्लॉट नंबर
33 और 34 है। इसके ऊपर जो है रिकंस्ट्रक्शन तेजी के साथ जारी है और ये कमांडर सिटी में जो है जितनी भी डेवलपमेंट का काम है ये बहुत स्पीड के साथ चल रहा है। ये आप देखें इसकी स्ट्रीट लाइट्स जो हैं ये लगी हुई हैं इसमें पूरी। और अभी हम पहुंच गए हैं अपने प्रोजेक्ट 2 पे जो कि 18, 19 और 20 नंबर प्लॉट पे हमारा 1.5 एकड़ का फार्म हाउस है। आइए आपको ये विज़िट कराते हैं। जी ये हमारा दूसरा प्रोजेक्ट है जो कि कमांडर सिटी में 18, 19 और 20 नंबर प्लॉट पे है। फार्म हाउस 1.5 एकड़ का फार्म हाउस है। इसकी हमने लास्ट 15 दिन पहले जो है इसकी हमने एक्सीवेशन की थी। इस वक्त जो है इसका जो गार्ड रूम है उसकी प्लिंथ बीम की शटरिंग लग रही है। इसके अंदर 2 गार्ड रूम है, एक राइट साइड पे है, एक लेफ्ट साइड पे है। स्टील बाइंडिंग हो चुकी है कंप्लीट और इसकी शटरिंग का काम इसके ऊपर हो रहा है। ये हमारे जो लेबर है इसके ऊपर काम कर रही है। इंशाल्लाह ये ईद की छुट्टियों से पहले हम इसकी जो बाथरूम है इसकी हम छतें जो है वो कंप्लीट करके जाएंगे ताकि हम वापस जब आएँ तो हम मेन बिल्डिंग एरिया को अच्छे तरीके से हम कंस्ट्रक्शन उसकी स्टार्ट कर सकें। अभी हम आपको लेके चलेंगे अपने न्यू प्रोजेक्ट पे जो कि 62 नंबर प्लॉट पे है और उसके ऊपर आज प्लॉट का हमने लेवल किया है और उसके लिए मशीन चल रही है उधर। और इसके अलावा हमारी प्रॉपर टीम जो है उसके लेआउट के लिए उधर मौजूद है। आइए आपको हम 62 पे लेके चलते हैं। जी अभी हम जो है अपना न्यू प्रोजेक्ट जो है हमारा 1/2 एकड़ का उसकी तरफ हम जा रहे हैं। ये प्लॉट नंबर 62 है। ये आप सामने देख सकते हैं इसके ऊपर हमारा जो है ये ट्रैक्टर लगा हुआ है जो कि इस प्लॉट के ऊपर जितना भी जड़ी बूटियाँ लगी हुई थी चीज़ें थी उसको लेवल कर रहा है। जैसे ये लेवल कर लेगा तो उसके बाद हमारा जो है लेआउट का काम इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हम इस वक्त 62 नंबर प्लॉट पे मौजूद है जो कि हमने नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया 1/2 एकड़ का। इस वक्त इसके ऊपर जो ट्रैक्टर चल रहा है ये इसको जमीन को पहले लेवल करेगा। इसके अंदर जो है बहुत सारी झाड़ियाँ लगी हुई थी उसको बिल्कुल सफाई करेगा, लेवल करेगा। उसके बाद मेरी पूरी टीम इधर मौजूद है तो इस वक्त इसका लेआउट करेगी और इसके ऊपर हम इंशाल्लाह जो है आज शाम से इसकी मीटिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो आज से अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर हमने काम स्टार्ट कर दिया। आपको भी अगर बहरिया टाउन कराची में कमांडर सिटी में फार्म हाउस या कराची सिटी में अपना घर बनाना है, प्लॉट को करवाना है तो आप